नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं A1 न्यूज बिहार। आज है 3 दिसंबर। चलिए फटाफट जानते हैं सिवान, छपरा, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर, पटना और अन्य जिलों की बड़ी खबरों को। आज इस वीडियो में देखेंगे कहां 4 साल के बच्चे के सिर में मारी गई गोली, और देखिए कहां हाई वोल्टेज ड्रामे के साथ छात्रा की संपन्न हुई शादी, और देखिए कहां दूल्हे राजा की हेलीकॉप्टर से निकाली गई बारात, और देखिए पिता के साथ झगड़ा कर रहा पुत्र पुलिस के पहुंचने पर छत से कूदा, और देखिए कहां सड़क हादसे में इतने सारे लोगों की गई जान। चलिए जानते हैं इन सभी बड़ी खबरों को। पहली खबर सिवान से। रेल मंत्रालय के फैसले के बाद मेल एक्सप्रेस और होली डे स्पेशल ट्रेनों के में स्पेशल का टैग हटा लिया गया है, लेकिन कोविड-19 के पहले की तरह सभी ट्रेन अभी भी नहीं चल रही है। इससे यात्रियों की परेशानी कम नहीं हो सकी है। कोविड संक्रमण के दौरान मैरवा रेलवे स्टेशन पर जिन ट्रेनों का ठहराव रद्द कर दिया गया था, उनके पुनः ठहराव शुरू होने से यात्रियों को अभी भी इंतजार है। अगली खबर सिवान जिले के गुटनी थाना क्षेत्र के टेकनिया गांव के समीप सिवान मैरवा मुख्य मार्ग पर गुरुवार की सुबह मोटरसाइकिल एवं पिकअप के टक्कर से एक युवक की घटनास्थल पर ही मौत हो गई है, तो वहीं दूसरा का इलाज सिवान के सदर अस्पताल में चल रहा है। अगली खबर छपरा के जनता बाजार थाना क्षेत्र के तेलछा गांव में दहेज के लिए एक बहू को मारपीट कर जलाने का प्रयास किया गया। इस संबंध में सारण जिला के बनियापुर थाना क्षेत्र के पिरौठा खास निवासी विनोद पांडे की पुत्री एवं स्थानीय थाना क्षेत्र के तेलछा गांव निवासी रवि कुमार चौबे उर्फ राजन की पत्नी नीलम कुमारी ने स्थानीय थाने में एक प्राथमिकी दर्ज कराई है। अगली खबर छपरा के ईसवापुर में एक छात्रा के हाई वोल्टेज ड्रामे के साथ आखिरकार सोमवार को उसकी शादी संपन्न हो गई। स्थानीय जनप्रतिनिधि और प्रशासनिक व पुलिस पदाधिकारी साक्षी बने। मामला ईसवापुर थाना क्षेत्र के अचितपुर गांव का है, जहां एक छात्रा की शादी को लेकर पिछले कई हफ्तों से प्रशासनिक व पुलिस पदाधिकारी परेशान थे। परिजनों द्वारा बेटी की शादी तय कर देने के बाद छात्रा द्वारा कथित तौर पर एक वीडियो वायरल किया गया था, जिसमें अपनी उम्र और पढ़ाई का हवाला देते हुए शादी नहीं करने के लिए प्रशासन व पुलिस पदाधिकारियों से गुहार भी लगाई थी। अगली खबर गोपालगंज के कुचायकोट थाने के लोहर पट्टी गांव से संपत्ति के विवाद में पिता से झगड़ा कर रहे एक पुत्र को गिरफ्तार करने के लिए जब पुलिस मौके पर पहुंची तो वह छत से नीचे कूदकर भागने की कोशिश करने लगा, मगर पुलिस की टीम ने उसे खदेड़ कर दबोच लिया। इसके बाद उसके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कर न्यायिक हिरासत में भेजने को तैयारी में पुलिस जुटी हुई है। अगली खबर बेगुसराय जिले के साहेबपुर कमाल थाना क्षेत्र के बाबूराही गांव में मंगलवार की शाम एक बदमाश ने 4 वर्षीय सुमन को गोली मारकर जख्मी कर दिया। गोली बच्चे के सिर के पीछे हिस्से में लगी है। जख्मी बच्चे बाबूराही गांव निवासी किनोदी यादव का पुत्र है। जख्मी का इलाज सदर अस्पताल में चल रहा है। अगली खबर बक्सर में चक्की प्रखंड के परसिया गांव से इंजीनियर दूल्हा शादी के लिए हेलीकॉप्टर से दुल्हन को लेने रवाना हुआ। दियारांचल में पहली बार हेलीकॉप्टर से बारात जाने की खबर पर ग्रामीणों की भीड़ जमा हो गई थी। लोगों की भीड़ उमड़ने की संभावना पर हेलीकॉप्टर की सुरक्षा में चक्की ओपी की पुलिस पहले से ही तैनात थी। अगली खबर साल के आखिर में बिहार सरकार राज्य के रैयतों को तोहफा देने जा रही है। अब जमीन की बिक्री होने पर न सिर्फ रैयत के नाम में परिवर्तन होगा, बल्कि बिक्री के मुताबिक जमीन का नक्शा भी बदला जाएगा। इस तहत दस्तावेज के साथ ही नक्शे का भी दाखिल खारिज होगा। इस काम के लिए दाखिल खारिज के पूर्व खाका रेखा चित्र, राजस्व मानचित्र अनिवार्य रूप से दाखिल करना होगा। अगली खबर विदेश से भारत लौटे 4000 बिहार के एड्रेस वाले पासपोर्ट धारकों की तलाश शुरू हो गई है। 17 नवंबर से 29 नवंबर के बीच अलग अलग तिथियों में से ये सभी विदेशी यात्री भारत लौटे हैं। स्वास्थ्य विभाग के निर्देश पर सभी जिलों में विदेश कोरोना जांच टीम भेजकर इन यात्रियों की पहचान सुनिश्चित की जा रही है, और मौके पर ही उनकी RTPCR जाँच के लिए सैंपल लिया जा रहा है। बहरहाल देखते रहिए A1 न्यूज। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आगे अब आपके शहर सिवान में भी विकास डिजिटल कमल जयमाला सेट किसी भी शादी विवाह के शुभ अवसर पर बुक करने के लिए संपर्क करें विकास बाबू को। मोबाइल नंबर 7462862592।